देखो दोस्तों, यहाँ पर खांसी के लिए एक बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय लिखा हुआ है। श्री धन्वंतरि है, वन औषधि विशेषांक है, आयुर्वेद का बहुत बड़ा ग्रंथ है। यहाँ पर देखो लिखा हुआ खांसी, पके हुए सेब के रस में मिश्री मिलाकर पिलाने से सूखी खांसी और मूर्छा मिटती है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा उपाय है। आपको पका सेब लेना है, खूब मीठा हो सेब, उसका रस निकाल लें, उसमें मिश्री मिला दें। जैसे आपने 1 गिलास रस लिया है तो इसमें 1 चम्मच लगभग 5 ग्राम मिश्री पीस कर मिला दें, धागे वाली, और इसको पिलाने से सूखी खांसी और मूर्छा, बेहोशी, वो इससे खत्म हो जाती है। बहुत ही अच्छा उपाय है दोस्तों।